बर्तमान बड़ खबर जहाँकि पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट। दिन में प्रचंड खरा राति में प्रबल ठंडा सर्वनिम्न तापमात्रा 3.5 डिग्री सर्वाधिक तापमात्रा 35 डिग्री रेकर्ड। आगक आहरी तताइब खरा एपटे आसुचे आउ एक लघुचाप राज्य होईपारे प्रबल वर्षा एने सतर्क कराइला पाणीपाग विभाग। हेलो फ्रेंड्स मु शक्ति आपण देखुचंती नरसिम्हा क्रिएशंस पेज। तबे याकु नै संपूर्ण डिटेल्स इन्फॉर्मेशन जानिबा ता पूर्वरु वीडियो को लाइक करंतु जदि पाउछंती आपनकर संग साथी मानको वीडियो को शेयर करनियो। जदि आपण माने हमर ए चैनल ले नुवा ही वीडियो देखुचंती पूर्वरु केबे भी सब्सक्राइब करनाती तबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुवा बेल आइकन को बजाय रखतांतु। तबे राज्य रे पाणीपाग रे एबे सामान्य परिवर्तन देखा दैछि। दिन में प्रचंड खरा होउतिया बेले राति रे प्रबल ठंडा अनुभूत हेउछि। राज्य में सर्वनिम्न तापमात्रा 3.5 डिग्री रेकर्ड कर बेले सर्वाधिक तापमात्रा 34 डिग्री रेकर्ड कर। तेज झारसुगुड़ा कंधमाल और सुंदरगढ़ जिलार राति में प्रबल शीत होता बेले दिन में प्रचंड खरा होता देखा मिलूँ। तेज आसंता 4 ରୁ 5 दिन मध्य राति तापमात्रा 2 ରୁ 4 डिग्री बढ़िबो बोली पाणीपाग विभाग पक्षरु कुआଯାଇଛି। फल राज्य में धीरे धीरे शीत कमिबो। आज बालेश्वर भद्रक केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर और कटक जिले में हल्का मध्यम धरणर कुहुड़ी अनुभूत हो। कालीठू कुहुड़ीर मात्रा आहरी बढ़िबो। तेबे राजधानी भुवनेश्वर रे तापमात्रा 15 ରୁ 34 डिग्री मध्य रहिबो बोली पाणीपाग विभाग पक्षरु कुआଯାଇଛି। आ सेपटे आसंता 24 घंटा भितर राज्यर अनेक स्थान में आहरी 2 ରୁ 3 डिग्री पर्यंत खसिबो रातिर तापमात्रा। एथिस झारसुगुड़ा और सुंदरगढ़ जिले में आसंता 2 दिन शीत लहरी प्रभावित हेबो बोली कुआଯାଇଛି। गतकाली रातिर राज्यर सर्वनिम्न तापमात्रा जी उदयगिरी और किरई रे 7.6 डिग्री रेकर्ड कर। राउरकेला 8 डिग्री भुवनेश्वर 16.5 डिग्री और कटक 16.6 डिग्री रेकर्ड होइछि। अन्यपटे एवं दिन तापमात्रा अधिक रही बेले आकाश सफा जो खरा प्रबल होउछि। आउ सेपटे पुणी आसुछि आउ एक लघुचाप एने सूचना देइछि पाणीपाग विभाग।